हेलो फ्रेंड्स, मैं रोहित यादव और आप देख रहे हैं कार क्लिनिक। तो फ्रेंड्स, आप पहले ही मेरी एक वीडियो देख चुके हैं जो अल्टरनेटर बेल्ट के ऊपर थी, जो अल्टरनेटर की बेल्ट आवाज़ करती है, जो चुर की आवाज़ आती है, उसको टाइट करके कैसे ठीक कर सकते हैं उसके ऊपर थी। और लेकिन एक व्यूअर्स ने मुझे ये बोला कि आप अपनी जो बेल्ट की जो वीडियो बनाई है उसमें अपने ऊपर की बताई है, जो नीचे की जो कंप्रेसर की बेल्ट है उसके बारे में नहीं बताया है। तो उसको अगर उसकी आवाज़ आ रही है तो उसको टाइट कैसे करें। तो आज की वीडियो इसी पे होने वाली है कि अल्टरनेटर के बाद जो कंप्रेसर की बेल्ट होती है वो टाइट कैसे होगी। तो जो कंप्रेसर की बेल्ट है वो थोड़ी उसमें ज़्यादा सेटिंग होती है और उसके लिए ज़्यादा खोलना पड़ता है सामान, क्योंकि उसके नीचे कवर भी लगा होता है गाड़ी के नीचे, तो उसे भी खोलना पड़ता है। तो आज मैं दिखाता हूँ आपको कि उसे कैसे खोलते हैं, कितने नट होते हैं, कितने पेच होते हैं, क्लिप लगती हैं, क्या लगता है और कौन सी चाबी लगेगी, कौन सा पाना लगेगा, वो सब मैं आपको बताऊँगा। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाता हूँ नीचे से। तो जब हम राइट साइड के ड्राइवर साइड से जब नीचे घुसते हैं तो इसमें एक पेच यहाँ लगा होता है और ये कवर लगा होता है पूरा। ये देखिए, ये पूरा कवर लगा हुआ है, नीचे कवर लगा होता है प्लास्टिक का इस तरह का। और एक पेच तो ये होता है स्टार्टिंग में जब घुसते हैं नीचे, तब ये यहाँ पे दिख रहा है। और एक पेच लगा होता है इस जगह पे, इसी के आगे, ये देखिए, ये आपको दिख रहा होगा, ये है। और उसके बाद एक क्लिप लगती है, जो क्लिप यहाँ पे लगती है, इसके ऊपर ये लगी हुई है क्लिप, ये यहाँ पे क्लिप लगी हुई है, एक ये क्लिप लगती है। और एक इसके सेंटर में बोल्ट लगता है, एक सेंटर में बोल्ट लगा हुआ है, ये देखिए, ये दिख रहा है। अभी गाड़ी बहुत नीची है तो इसमें कैमरा सही से आ नहीं पा रहा है, इसे थोड़ा दिखाने में दिक्कत हो रही है आपको। और एक क्लिप ये लगी हुई है, क्लिप जो है वो आमने सामने लगी होती हैं, ये जिसमें रॉड लगी होती है, सेंटर रॉड, इसके नीचे एक क्लिप यहाँ लगी हुई है और एक यहाँ लगी हुई है, ये यहाँ पे। तो दोनों ये पेचकस से खुलेंगी और एक बोल्ट ये लगा, एक पेच ये लगा हुआ है इसके नीचे और एक पेच ये लगा हुआ है। अगर ये पेच नहीं खुलता है तो आप इसमें पानी का स्प्रे मार सकते हैं, फिर जल्दी खुल जाएगा, क्योंकि इसमें जंग नहीं पकड़ती है, ये प्लास्टिक की उस पर लगा होता है गोटी पे, तो इसलिए इसे खोलने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी आपको। ये कवर भी बड़ी आसानी से निकल जाएगा। कवर निकलने के बाद का मैं आपको खोल के बताता हूँ कैसे। फ्रेंड्स, ये देखिए, ये यहाँ पे इंजन की बड़ी पुली लगी हुई है और बड़ी पुली के साथ में ही जो बेल्ट चल के जा रही है, जो बाहर वाली जो बेल्ट है, इसमें दो बेल्ट लगी हुई हैं, एक नीचे की तरफ लगी है, एक ऊपर की तरफ। जो नीचे वाली है वो अल्टरनेटर की है और जो ऊपर वाली है वो कंप्रेसर की है। तो कंप्रेसर की बेल्ट जो है वो यहाँ से एडजस्ट होती है, ये इसका एडजस्टर लगा हुआ है, जो दूसरी पुली आपको दिख रही है छोटी वाली, ये एडजस्टर की पुली है और ये नट है इसका। तो ये 14 नंबर का नट है और ये फ्लैट से खुलेगा, फ्लैट 14 नंबर का पाना चाहिए आपको, उससे खुलेगा, ठीक। और उसके बाद आपको यहाँ से ये नट दिख रहा होगा शायद आपको, ये वाला, इसके पुली के नीचे ही होता है ये वाला है, ये 14 नंबर का ये भी। और ये 14 नंबर की आप उस यूज़ कर सकते हो, उसमें एलन की यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये चाबी से नहीं खुलेगा, क्योंकि यहाँ पे चाबी घुमाने की सेटिंग नहीं बनती, क्योंकि आपको वायरिंग वगैरह बहुत सारी है, ये तार वगैरह क्लच की और उसकी सब तारें जारी होती हैं, तो बड़ी दिक्कत होती है यहाँ पे पाना लगाने में। तो यहाँ पे पाना और चाबी नहीं लगेगी, यहाँ पे आप एलन की और गोटी की हेल्प से इसे खोल सकते हो। अगर आपका एलन की या गोटी है तभी खोलें, नहीं तो आपको बहुत दिक्कत होगी। ये नट स्लिप भी कर सकता है, चाबी आपकी स्लिप करेगी या पाना स्लिप करेगा तो ये नट ख़राब हो जाएगा, फिर आपका काम अटक जाएगा, आपको दिक्कत होगी। तो आपके पास जब गोटी और एलन की हो तभी आप इसको खोलें, या फिर एक टूल किट का सेट आता है, आप वो ले सकते हैं, वो छोटा सेट होता है, वो इस काम के लिए बहुत सही है। तो मैं आपको अभी एडजस्ट करके दिखाता हूँ कि कैसे एडजस्ट होगी। फ्रेंड्स, मैं इसको खोलता हूँ पहले। ये ऊपर की तरफ खुलेगा, ऐसे ऊपर धक्का देना है और झटके से धक्का देना है, नहीं तो ये स्लिप हो जाएगा अगर टाइट होगा तो। ये बहुत टाइट भी रहता है कभी कभी, तो इसे खोलने में बहुत दिक्कत होती है। मैं इसे पहले लूज़ कर लेता हूँ। फ्रेंड्स, ये बहुत टाइट था तो मैंने इसको भी लूज़ किया है। अगर ये खुलता नहीं है अगर हाथ से, तो इसमें पैर लगा के आप धक्का दे सकते हैं, तभी खुलेगा ये। तो काफ़ी दिन के बाद खुला है, जाम हो चुका है, तभी खुल गया। तो इसको आपको ऐसे लूज़ करना है, ज़्यादा बाहर नहीं निकालना है, सिर्फ आपको इतना ही खोलना है।
मतलब बराबर हो जाए, इक्वल हो जाए, ये हिलने लगे। और ये देखिए हिलने लगा। उसके बाद आपको इससे टाइट करना है, इस नट से। जो ये वाला जो नट है, ये वाला जो है, इससे आपको टाइट करना है। टाइट करने के बाद आपको ये देखना है कि ये पहले कितनी लूज़ थी, अभी ये देखिए कितनी हिल रही है, ये देखिए ये कितनी हिल रही है। और उसके बाद ये हल्की सी हिलनी चाहिए, ये ज़्यादा भी नहीं हिलनी चाहिए और ज़्यादा टाइट भी नहीं चाहिए। टाइट होगी तो ये आपस में दोनों इंजनों को, मतलब इस पुली को और उस पुली को, ये आपस में खींचेंगी। जब एक आपस में खींचेंगी तो इंजन पे बहुत ज़ोर पड़ेगा, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, इंजन को नुकसान होगा, इससे गाड़ी का पिकअप में भी दिक्कत होगी। तो इसको ज़्यादा टाइट नहीं करना है, सिर्फ 2-3 चूड़ी टाइट करना है आपको, 2-3 राउंड ही घुमाना है। अब जैसे मेरे पास ये है, ये रिचिट है, मैं इससे करता हूँ, तो आप एलन की से भी कर सकते हैं, वो ज़्यादा सही रहेगा वो, क्योंकि आपको ये ख़रीदना नहीं पड़ेगा। एलन की ज़्यादातर लोगों के पास रहती है। तो देखिए मैंने सिर्फ इसको 2 और 3 बस इतना टाइट किया है। और ये देखिए अब ये सही टाइट हो गई है। अब आपको क्या करना है, इस टाइट करने के बाद आपको वापस से इसको कस देना है, इस वाले नट को वापस से कस देना है। जो ऊपर से आपने पुली लूज़ की थी, एडजस्टर पुली, उसी को आपको फिट कर देना है। यहाँ पे पाइप वगैरह होते हैं तो बहुत दिक्कत होती है चाबी चलाने में, और फिर यहाँ पे आपको कैमरा भी लगाना तो थोड़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है। इसको पहले हाथ से कस लें। इसको ज़्यादा टाइट करने की जरूरत नहीं है, हल्का सा ही हाथ से टाइट कर दो बस, ये टाइट हो गया। अब ये आवाज़ नहीं करेगी बिल्कुल भी, और ये टाइट भी नहीं रहेगी ज़्यादा, ताकि इंजन पे जोर पड़े। तो ज़्यादा टाइट भी नहीं करनी है और ज़्यादा लूज़ भी नहीं करनी है। तो फ्रेंड्स हमारी बेल्ट टाइट हो चुकी है, और मैं आपको बता दूं कि अगर आप अल्टरनेटर की बेल्ट टाइट नहीं करते हैं, अगर आप उसको लूज़ हो रही है और आवाज़ कर रही है, आप उसको लापरवाही कर रहे हैं उसको टाइट ना करने में, तो वो बेल्ट कुछ दिन के बाद गर्म हो के कड़क हो जाएगी और वो फटने लगेगी, और जब फट जाएगी तो वो जल्दी टूट जाएगी। और टूटने के बाद उसमें क्या होगा, जो आपका जो अल्टरनेटर बैटरी चार्ज करता है वो बैटरी चार्ज नहीं करेगा। इसमें आपके मीटर में जो बत्तियाँ आती हैं उसमें ये वाली बत्ती और ऑयल की बत्ती आने लगेगी, और ये जब बत्ती आने लगेंगी दोनों, तो समझ लीजिए आपकी अल्टरनेटर की बेल्ट टूट चुकी है। और ये यहाँ पे बत्ती आने के बाद ही गाड़ी कुछ दूर चलेगी, 2-3 किलोमीटर। वो बैटरी पे डिपेंड करता है, बैटरी अभी कितनी अच्छी क्वालिटी की है, बैटरी मतलब पुरानी है या नई है, उस पर डिपेंड करता है। तो 2-4 किलोमीटर चलने के बाद बैटरी बंद हो जाएगी, बैटरी मतलब डाउन हो जाएगी। तो अल्टरनेटर जो बनाता है, क्या बोलते हैं, जो करंट बनाता है, तो वो क्या होता है कि जब बैटरी में ख़राब होती है बैटरी, उसके बाद भी करंट बनाता रहता है। अब जब वो करंट बनाना बंद कर देगा तो बैटरी से करंट लेगा, और जब बैटरी भी डाउन हो जाएगी तो फिर गाड़ी बिल्कुल खड़ी हो जाएगी। और बेल्ट टूटने से क्या होगा, आपका वाटर पंप भी बंद हो जाएगा, गाड़ी हीट कर जाएगी, बहुत बड़ी दिक्कत होती है। तो अगर कंप्रेसर की बेल्ट एक बार को रह जा रही है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर आपकी अल्टरनेटर की बेल्ट रह जा रही है तो बहुत बड़ी दिक्कत है। तो अल्टरनेटर की बेल्ट पर ज़रूर ध्यान दें। और आपको मैं बताता हूँ चेक कैसे करनी है बेल्ट। गाड़ी को स्टार्ट करना है, और गाड़ी को स्टार्ट करने के बाद आपको एक्सीलेटर देना है, और एक ठंडी गाड़ी में करना है, जब गाड़ी बिल्कुल ठंडी हो। जब जैसे आपने रात को गाड़ी खड़ी करी, आप सुबह हो तो सुबह इसमें एक्सीलेटर दे के चेक करो। और एक्सीलेटर देने के बाद अगर आपकी गाड़ी आवाज़ नहीं कर रही है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर एसी चलाने के बाद फिर एक्सीलेटर देने पर आवाज़ कर रही है, एक्सीलेटर दीजिए, एसी ऑन करिए और फिर एक्सीलेटर दीजिए, एक्सीलेटर दे के छोड़िए, और फिर भी आवाज़ उस टाइम अगर आवाज़ आ रही है, बहुत हल्की आवाज़ आना शुरू हुई है, तो आप उसमें 2 चूड़ी टाइट कर सकते हो उसे, उतने में ही फ़र्क पड़ जाएगा। और वो ज़्यादा लूज़ हो गई है, ज़्यादा आवाज़ करती है, चलते में ही आवाज़ करने लगती है, स्टार्ट में जैसे आप लेते वैसे आवाज़ करने लगती है, तो आप हो सके तो बेल्ट को चेंज कर दें। और नहीं तो बेल्ट के ऊपर हाथ लगा के देखा, अगर बेल्ट में चटक सी आ रही है, हाँ तो पता लग रहा है खुरदरा, तो समझ लीजिए बेल्ट आपकी डैमेज हो चुकी है, उसको आप चेंज कर दें, वो बहुत बेटर रहेगा।
नहीं तो आप उसको अगर चला रहे हैं तो उसे टाइट कर लें थोड़ी सी, तो टाइट करने के बाद चलाएंगे तो ज़्यादा सही चलेगी। पर लूज़ ना छोड़ें, लूज़ छोड़ने से आपकी गाड़ी में आग भी लगती है। बेल्ट जितनी लूज़ रहेगी उतना उसमें धुआं उठ सकता है और वो गर्म होकर जल भी सकती है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।